आइए आज हम जानते हैं कि हमारे फ्रिज के अंदर बेस्ट टेम्परेचर क्या होना चाहिए। अगर आप गर्मियों में यूज़ करते हैं तो यहाँ लिखा हुआ है, अगर आप सर्दियों में यूज़ करते हैं तो ऑन पे रखिए, ऑन या 1 या 2 पे। इससे आपकी एनर्जी सेविंग भी होती रहेगी और फ्रिज कूलिंग उतनी करेगा जितनी उस टेम्परेचर में उसको रिक्वायरमेंट है। अगर जैसे ही मानसून शुरू होता है आपका, तो मानसून मोड पे 3 और 4 के बीच में रखना है, जिससे कि जो बाहर का टेम्परेचर उसको मेंटेन करके अंदर का टेम्परेचर वो अपने आप एडजस्ट कर लेता है। देन अगर मैं बात करूं तो पूरी गर्मियां आ जाती है तो हमें 6 नंबर पे कर देना चाहिए। बाहर के टेम्परेचर को देख के वो अंदर का टेम्परेचर मेंटेन कर लेगा। सो कैसे लगे इन्फॉर्मेशन ज़रूर बताना। बाकी इसकी गाइडलाइंस यहाँ लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हैं जूम करके।